मोर की मेनली 3 प्रजातियां होती हैं, जिसमें से 2 प्रजातियां जो हैं वो एशियाई प्रजातियां हैं और एक प्रजाति अफ्रीकी है। जो 2 एशियाई प्रजातियां हैं उनमें से एक है ब्लू इंडियन पीकॉक, जिसे हम भारतीय मोर कहते हैं, और दूसरी है ग्रीन पीकॉक, हरा मोर। और जो अफ्रीकी प्रजाति है उसे हम कॉन्गो पीकॉक के नाम से भी जानते हैं। फैक्ट नंबर 2, वैसे तो मोर एक पक्षी है, लेकिन वो ज़मीन पर रहना ही पसंद करते हैं। वो खेतों, जंगलों और गर्म क्षेत्रों पर रहना पसंद करते हैं। वो हमेशा ऐसी जगहों पर रहना प्रेफर करते हैं जहाँ से वो पौधों और पेड़ों तक